हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आप सभी को पता ही होगा, आज हम सुबह में वीडियो अपलोड नहीं किए थे, लेकिन हम लोग आए थे लोग पार्टी करने, तो इसलिए सोचे हैं यार वीडियो डाल दें। देख सकते हैं यहाँ पे सेक लोग लगा रहे हैं लोग। हम लोग यहाँ पे हम लोग ये भी लाए हैं लोग पीने के लिए। देख सकते हैं मेरा फ्रेंड है, ये पका रहा है। अब देख सकते हैं कैसे पक रहा है। 2 गज अभी उधर रखा हुआ है प्लास्टिक में, वहाँ पे देख सकते हैं। हम लोग भूजा वूजा सब कुछ लाए हैं लोग, और मस्त बनाएंगे लोग, खाएंगे लोग और एंजॉय करेंगे लोग। आप लोग भी एंजॉय कीजिए।